नमस्कार दोस्तों, सर्दियों में रूम हीटर की सख्त ज़रूरत है। इसके लिए हम आज देसी मटका रूम हीटर बनाएंगे। इसके लिए जो हमें चाहिए मेन कंपोनेंट है वो मटका है, जो मिट्टी का मटका है, जो इलेक्ट्रिकल शॉक प्रूफ है। और हमें चाहिए हीटिंग एलिमेंट, जो नाइक्रोम के वायर हैं। ये 15,000 वाट के नाइक्रोम के वायर हैं। और हमें चाहिए हीटिंग बेस प्लेट, जिसमें नाइक्रोम के वायर फिट हो जाते हैं। और हमें एक चाहिए कवर करने के लिए, जिससे हीटिंग एलिमेंट को फिजिकली टच न कर पाए कोई। इसको अंदर की तरफ से फिट करने के लिए हमें इसमें ड्रिल करना पड़ेगा। तो आइए अब हम इसमें ड्रिल करते हैं। अब आइए लास्ट और तीसरा वाले का अंतिम ड्रिल करके फिनिश करते हैं। ड्रिल कंप्लीट हुआ और आप देख सकते हैं कि हमने 3 होल बना दिए हैं 3 साइड से इसको कवर करने के लिए। एक और ये दूसरा, और ये हमने तीसरा होल बना दिया है। आइए अब इसमें हम फिट करते हैं इस हीटिंग प्लेट को। आप ये देख सकते हैं कि ये हमने अंदर फिट कर लिया है। अभी हम इसके बाद हीटिंग प्लेट रख के देखेंगे ये एडजस्ट हो पा रहा है कि नहीं। तो ये एडजस्ट हो गया है इसमें। ये हीटिंग प्लेट अब इस मटके के अंदर आराम से फिट हो जाएगा। ये फिट हो गया। अभी हम इसके ऊपर ये नाइक्रोम का वायर को फिट करेंगे। ये देख सकते हैं आपने इसको अच्छे तरीके से फिट कर लिया। इस स्क्रू को हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। अब इस मटके के अंदर हमको इसको बिठाना है। दोस्तों, ये हमारा रूम मटका हीटर तैयार है और ये अब काम करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। हमने इसमें 12 वोल्ट का डीसी से चलने वाला फ़ैन लगाया है, जो रूम के एयर को सक करके यहाँ से फिर से हीट करके बाहर निकालेगा। जैसे हमारा रूम का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा और ये फिजिकली टच न हो पाए, इसके लिए हमने ये एक जाली लगाया है, जिससे कोई भी फिजिकल इसको हीटिंग एलिमेंट को टच न कर पाए। तो आइए अब हम इसका कनेक्शन करते हैं और देखते हैं। इस डीसी फैन का कनेक्शन हम इस एडाप्टर के थ्रू करेंगे। अब ये डीसी फैन चलने लगा, तो ये जो बाहर का रूम का एयर है उसको सक करके ये हीटर के पास ले जाएगा। आइए अब हम हीटर की सप्लाई और इसे मेन सप्लाई से जोड़ते हैं। अभी हमने इसकी सप्लाई को जोड़ दिया है। धीरे धीरे ये हीटिंग प्लेट जो है हीट होना स्टार्ट होगी। आइए हम ये देखते हैं कि ये कितना हीट होता है। अभी यहाँ से गर्म हवा आना स्टार्ट हो गया है। इसके लिए हम रूम का लाइट ऑफ करते हैं, जिससे हमें हीटिंग का प्रॉपर पता चल सके। अभी आप देख सकते हैं ये हीटिंग प्लेट नाइक्रोम के वायर धीरे धीरे पूरा हीट हो रहे हैं और यहाँ की टेम्परेचर काफ़ी बढ़ चुका है, जिससे ये रूम का टेम्परेचर बढ़ाने में मदद करेगा। तो दोस्तों, इस तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आगे ऐसे वीडियो बनाते रहें।
इसके लिए आप कमेंट भी करके हमें बताएं। वीडियो को लाइक करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।